आज पूरा बंद है यहाँ पे। मैंने सोचा था ना यहाँ पे मछली वछली खाएंगे, लेकिन ना आज गंगा या सागर क्या पूजा यहाँ पे हो रहा है, इसलिए ये लोग ने पूरा बंद कर दिया स्टॉल ही। तो बैड न्यूज़। तो चलेंगे होटल का तरफ। सो यहाँ पे डेकोरेशन पूरा लाइट वाइट के साथ किया है। सो यहाँ पे मंदिर। सो लेट्स गो नाउ। होटल में जाके नहाना भी पड़ेगा। पूरा बालू बालू हो चुका है गाइस, मेरा सर से लेके ना पूरा फुल बॉडी। आ गया टेंट में वापस। तो सब दुकान उकान बंद था ना, तो यहीं पे ऑर्डर दिया है। तो रात को यहाँ पे कैंप फायर करेंगे। तो चलो अपना फ्रेशन अप होंगे गाइस। पूरा मेला हो चुका है ना, डस्टी डस्ट बाल से लेके सब। तो सी यू आफ्टर सम टाइम। चलो बन फायर इज रेडी। तो भाई आग लगा रहा है यहाँ पे, लेकिन मेरा क्या है ना, अंधेरा अंधेरा है यार। एक मिनट, फ्लैश लाइट देखो। चलो गाइस, अब बन फायर इज रेडी। यहाँ भाई लगा रहा है आग। सो यहाँ पे अभी जाली लगा दिया भाई ने। तो बारबेक्यू होगा ना भाई? हाँ। चिकन बारबेक्यू। वो भाई लेके भी आया है यहाँ पे, दिखाइयो। देखो सीरियस मैरिनेट पूरा। अच्छा बटर, ये तेल है, ऑयल है। हाँ हाँ। और ये नमक, नींबू, अच्छा चाट मसाला। हाँ हाँ ठीक। सो चिकन अभी यहाँ पे रोस्ट हो रहा है, रोस्ट। भाई लोग को दिखाई नहीं दे रहा ना, अंधेरा है ना, इसलिए। हमारा ये लोकेशन क्या हो रहा है? तेल लगाते हैं। अच्छा तेल लगा रहा है भाई। ये प्रॉपर्टी तो कोई प्राइवेट कोई एक मतलब परमानेंट कोई खरीद नहीं सकता, क्योंकि ये गवर्नमेंट प्रॉपर्टी है ना। ये लीज में लिया है। मतलब 3 फ्रेंड ने लीज में लिया है। 20 ईयर्स का लीज में लेके काम करते हैं। 20 साल का मतलब पार्टनर, 3 शेयरिंग पार्टनर। करोड़ रुपये देके तो देख रहा है, लोग आ रहा है। अच्छा स्मेल आ रहा है ना। तो 2 बनाया, 4 बनाया, ऐसे से करके खुशबू अच्छा आ रहा है यार। स्मेलिंग इज गुड हो रहा है। चलो फाइनली पक गया चिकन। यहाँ दोनों ने बनाया यहाँ पे। अब इसको इसमें क्या है, चाट वगैरह डालेगा ना? इसमें डालेगा चाट? हाँ हाँ चाट मसाला। सो यहाँ भाई लोग ने कंप्लीट कर दिया। और चाट डाल रहा है ना भाई। नींबू को बंगाली में लेबू बोलता है ना? लेबू। लेट्स ट्राई वन। छोटा दिखाओ। हाँ होगा। चलो लेट्स ट्राई। गरम है। अच्छा बना है भाई। ठीक है। तुम लोग भी ट्राई करो। अभी ये मुझ का ना स्टाइल मैंने चेंज कर दिया, यहाँ से लगा दिया। ये देखिए एक्चुअली गाइस मैंने शुगर टोटली कट ऑफ कर दिया था, लेकिन अभी रेड बुल आ गया तो आई विल जस्ट स्ट्रिप दिस रेड बुल नाउ। चीट डे मेरा चीट डे हो रहा है आज। मिठाई भी खा लिया। चलो यहाँ बैठेंगे। चलो गाइस अब कैंप फायर भी खत्म, चिकन भी खत्म। अब रेस्ट करेंगे। पहले एक ये खोलना है मेरे को, चेन। यहाँ पे देखो गार्ड, नया गार्ड आया है। इसने भी चिकन खाया दबा के। ये यहीं पे बैठता है, बहुत सारा ना। देखो रात को घुसता है, मालूम नहीं कहाँ से। तो चलो गाइस अंदर। ओके आ गया। तो चलो अब गाइस
I'll end up here only. We'll see you tomorrow. सुबह सुबह आप रेस्ट करेंगे. दिन भर पैदल पैदल टोटो वोटो में ना थक गए यार. तो चलो we'll see you tomorrow. Good night guys. Take care. चलो गाइस कोलकाता में ही लेके चला जाता हूँ बस में. हाँ इसका तो ये बोलेरो जैसा ही है.